वेलकम बैक टू मेक द मॉर्निंग। ये जो हमने आपको एक छोटा सा टीज़र दिखाया है इस वक्त, इसकी बड़ी इंटरेस्टिंग सा ब्रीफ मुझे ब्रेक में मिल चुका है। मैं चाहूँगी मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। USAID की तरफ से मेरे पास यहाँ पे गेस्ट आए हैं। हमारे साथ हैं अली रिजवी साहब, ही इज़ द डायरेक्टर ऑफ द प्रोग्राम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सर? आई एम गुड, आई एम वेरी ग्लैड यू आर हियर। और बड़े मज़े का मुझे एक ब्रीफ जो है अभी मिस महापारा शकील गौरी ने दिया है, जो कि डिप्टी चीफ ऑफ द पार्टी हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? Are you ready to give that brief again? Yeah. बड़े मज़े का था वो। I want everybody to know about it. और जिनको आप सब जानते भी हैं, मानते भी हैं, देखते भी हैं, बड़ा पसंद भी करते हैं। शेफ़ लमान मलिक इज़ अ सेलिब्रिटी शेफ़ एंड शेफ़ आयशा अब्रार, वेलकम टू द शो। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप लोग कैसे हैं? लवली, बिल्कुल सही है। सबसे पहले आई वुड लाइक टू से योर मॉर्निंग शो इज वन ऑफ माय फेवरेट्स। Really? Yes, it is. Yes, And I really wanted to be on this show yes. actually. Really? Oh, that's amazing. Yeah. I'm पता है मुझे एक अफसोस हो रहा है because we have a cooking segment as well, right? और आप लोग वैसे तो हत्थे चढ़ते नहीं। हाँ। You're here already. इनको नहीं जाने देना, ठीक है? यहाँ पे भी चैलेंज लेना चाहिए था हमें। यहाँ पे भी चैलेंज होना थक चाहिए गए हैं, अब थोड़ा सा रिलैक्स करें। नहीं नहीं, अच्छा ये कैसे थक गए? मुझे तो एक छोटा सा जो है वो नजर आया, लुक लाइक एन एडवेंचरस थिंग, और बड़े मजे का एक जो है वो जर्नी चल रही थी। हु इज गोइंग टू ब्रीफ मी अबाउट दिस प्रोजेक्ट? ये क्या है USAID की तरफ से एक नई इनोवेटिव चीज़ जो आई है? USAID बेसिकली पाकिस्तान के साथ मिलके बहुत अरसे से ओवर 70 इयर्स की हमारी पार्टनरशिप है और बहुत सारे सेक्टर्स में काम किया। और इस प्रोग्राम के ज़रिए जिसका नाम कुक्स चैलेंज है, जो पिछले सैटरडे से ऑन एयर है और आपके शो में कल 4:30 इसकी पहली एपिसोड ऑन एयर आ रही है। तो वी वुड लाइक पीपल टू वॉच इट एंड गिव कमेंट्स एंड गिव फीडबैक ऑन दिस। और हमने जो कोशिश की है वो ये कि 2 सेलिब्रिटी शेफ्स के साथ पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में हम गए हैं और वहाँ पे जो USAID की तरफ से इंटरवेंशंस हुई हैं उनको हमने हाईलाइट किया है। वहाँ के जो मकामी लोग हैं, लोकल्स हैं, उनके साथ मिले, उनसे पूछा कि आपको किस तरह से फ़ायदा हुआ, आपकी ज़िंदगियों में तब्दीली किस तरह से आई इन इंटरवेंशंस के ज़रिए। तो और ये कि फिर वहाँ पे जो कुछ लोकली प्रोड्यूस होता है उसको लेके लमान और आयशा ने वहाँ की डिशेस बनाई और वहाँ के मकामी लोगों को सर्व किया। अच्छा। सो इट वाज इन अ वे इट वाज अ सेलिब्रेशन ऑफ द सक्सेसेस through our celebrity chefs. So this is the concept. और दूसरी चीज़ ये कि चैलेंज जो है, कि आपने पूछा था मुझसे कि चैलेंज क्या है। चैलेंज यही था शेफ लमान और आयशा के लिए कि वहाँ जाएं और जितनी मुश्किलात इनको हुई हैं वहाँ पे उन चीज़ों को जो कुछ वहाँ पे अवेलेबल था उनको जमा करके फिर एक डिश का सोचना कि वहाँ पे कौन सी डिश बनेगी। और एक टाइम बहुत बड़ा चैलेंज था कि ये नहीं था कि वो 2 घंटे 3 घंटे तक पका ही रहे हैं। उनको एक सर्टन पीरियड ऑफ टाइम में उनको वो पका के और जो बेनिफिशरीज थे उनको सर्व किया। बिल्कुल। अच्छा, फिर उनका फीडबैक भी इम्पोर्टेंट था। ये तो बहुत जरूरी था। मैं आंटी जो भी खा रही होती थी या जो भी मजदूर जो भी लोग खा रहे होते थे, मैं उनको स्माइल देती थी कि हाँ देखिए अगर बुरा है तो प्लीज बोलिएगा। मुझे बाकी लोग तो मानते, बट आई वांट कि आपको भी मेरी चीजें जो है वो पसंद है। तो क्या मतलब कुछ ऐसा वहाँ पर बनाया जो उन्होंने पहले कभी नहीं खाया हुआ था? बिल्कुल। हम लोग गए थे स्कर्दू और स्कर्दू में जाके हमने जब उनसे खानों के नाम पूछे तो हमें समझ में नहीं आया क्या बना रहे हैं। एक तो नाम था पड़ंचू। वहाँ पे जो चीजें बनाई ना वो हम लोगों ने, मैंने लाइफ में कभी एक्सपीरियंस नहीं की। अच्छा। नाम मेरे लिए नए थे, डिश मेरे लिए नहीं थी। और हम लोगों ने जब लोग बेनिफिशियरी से मिले उन्होंने हमें सैंपल्स बना के अपने घर से बकायदा ला के खिलाया। अच्छा, पहले उन्होंने इनको खिलाया? पहले हमें खिलाया गया। हम लोकल शेफ्स हमने एक जगह पे आई थिंक स्कर्दू में स्कर्दू में बहुत ही अलग खाने का था और हमें बेसिकली फड़िंगचू और एक और नाम क्या नाम है? फड़िंगचू। ये नाम फड़िंगचू। अच्छा, और एक जैसे रेवियोलीज होती है ना, एंड आप उसको स्टीम करते हैं या बॉईल करते हैं, काइंड ऑफ वही था, लेकिन उसका नाम डिफरेंट था, उसकी थोड़ी सी सीजनिंग्स डिफरेंट थी। और हमें आदत है, हम तो खैर कराची से, तो वो नमक और मिर्चें और मसाले ऐड करने की। तो जब हमने पहली बार चखा, इट वाज वेरी फ्लेवरफुल बट इट वाज ब्लैंड थोड़ा, कि मतलब उनको इसकी आदत थी। तो चटपटा नहीं था। ये हमारे लिए चैलेंज था कि वो वैसा ही बनाना एंड फिर वहाँ के लोगों को खिलाना। उसमें भी हमने अपनी तरफ से हल्के से स्पाइसेस ऐड कर दिए थे जो उनको लग भी रहे थे। दे वर लाइक नहीं अच्छा बेसिकली आटा जो है वो बॉयल हुआ होता है पानी के अंदर और वॉलनट सॉस में उसको टॉस किया हुआ होता है। दिस इज सो फैंसी। अंग्रेजी में टर्न कर दो ना इसको, यू नो, थोड़ा सा हमने फ्लावर को पहले बॉयल किया होता है, वॉलनट सॉस, यू नो, उसका हमने टॉस किया होता है, एकदम से वो पड़ंचू से ना कुछ और बन जाता है ना। इट्स फैंसी देन। अच्छा, दूसरी जो डिश थी दैट वाज पड़ंचू वाज आलू बुखारे का शरबत। अच्छा, ट्रफल
और प्रभु जो था वो दैट वाज आटे को जो बॉयल हमने बड़ी मुश्किल से याद किया प्रभु। The name is names. मेरा तो नाम सीखते सीखते ही अरसा हो जाए। अच्छा थोड़ा सा मैं इसके बारे में और डिटेल में पूछूंगी, कहाँ कहाँ आप लोग गए हैं अभी तक? हम लोग वी वेंट टू 8 cities। हमने शुरू किया था कराची से। कराची से वी वेंट टू उमरकोट। इनफैक्ट उमरकोट से भी ये था कि वो ज़बन एन आवर अवे जो हम लोग गए थे, वहाँ पर मदर एंड चाइल्ड हेल्थ प्रोग्राम है जो USAID कर रहा है। वहाँ पर जो बेनिफिशरीज हैं, जो वहाँ पर लोकल वर्कर्स हैं, वेंट एंड मेट देम। उधर से हम गए थे फिर सक्कर। सक्कर से वी वेंट टू पिंड दारन खान। पिंड दारन खान के बाद सवात में हम लोगों ने 2 शोज किए हैं, देन स्कर्दू एंड फाइनली इस्लामाबाद। जी, इस्लामाबाद वाज द फाइनल जो हम लोगों ने यहाँ पर NRCA में किया था। ब्यूटीफुल फैसिलिटी। Yes, the organic facility, right? Oh, that's amazing. तो मेरे घर से इतना दूर है, वहाँ अंडे लेने जाने के लिए ना थोड़ी दिक्कत होती है, but they have amazing vegetables and everything. जो काम वो लोग कर रहे हैं, you'll be amazed. In fact, जो जिस जगह पे हम लोग गए वहाँ पर जो जिस तरह का काम डेवलपमेंट और लोगों को जो हेल्प हो रही है, एक टर्म है इन लोगों की सीइंग इज बिलीविंग। आप जब तक वहाँ जाएंगे नहीं आपको लगेगा नहीं कि कोई काम हो रहा है, बट द इम्पैक्ट जो वो लोगों की लाइफ पे वहाँ पर कर रहा है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली, जो ट्राउट आप इस वक्त इस्लामाबाद में खाएंगी या कराची में खाएंगी, वो ट्राउट जो है वो सवात से आ रही है, ये हमें नहीं पता था। और किस किस्म की ट्राउट्स वहाँ से वो लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं, दैट्स अगेन फैसिनेटिंग। I think the most hard मुझे भी नहीं पता था because finding good fish even in winters is so difficult. Yes, और ना सिर्फ trout बल्कि salmon पे भी they are going to work on it. सालमन पे उन्होंने काम शुरू किया अभी। हाँ। और ये कि ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं अवेलेबल है, it's being exported. So we have to understand the entire scope कि सिर्फ जो फार्मर्स उसमें ट्राउट फार्मिंग में इन्वॉल्व हैं वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं सप्लाई कर रहे हैं, उनकी फिश जो है वो पाकिस्तान से बाहर। अच्छा, और सबसे अमेजिंग चीज़ ये कि मैंने वो फीड देखी है जो उनको वो खिला रहे थे, लाइक वी हैड टू पास बाय फिश फार्म कि मेरी इस तरफ भी फिशेस थी, इस तरफ भी फिशेस थी, तो आई वाज एक्चुअली सीइंग कि अच्छा वो उनको क्या खिला रहे हैं। इट वाज ऑर्गेनिक, इट वाज नाइस, दे वर केप्ट रियली वेल, बहुत क्लटर्ड नहीं थी। तो ये चीज़ें देख के आपको और भी अच्छा लगता है, हाइजीन एंड क्लीन एंड एवरीथिंग्स बीन टेकन केयर ऑफ। हमें जो सबसे ज़्यादा मजे की बात लगी सुन के वो दैट वो जो फार्म था वो डिस्ट्रॉय हो चुका था। अच्छा, यस, जब फिश फार्म काफी सारा फ्लडिंग की वजह से डिस्ट्रॉय हो चुका था, तो USAID ने उसको रिबिल्ड किया और प्रॉपर तरीके से उन्होंने मतलब हर साइज की मछली का एक अलग उन्होंने रखा होता है। ये कहाँ पर? स्वात, यस। मतलब जो बड़ी मछली थी उसका तालाब अलग था, छोटी थी उसका अलग था, जब वो बड़ी हो जाती है तो उसको उसमें शिफ्ट कर देते हैं, बस वाइस एक प्रॉपर मैकेनिज्म बना दिया है कि उसको किस तरह जो है सेफली बड़ा किया जा सकता है, देन एक्सपोर्ट किया जा सकता है। अच्छा, पाकिस्तान इज बेनिफिटेड फ्रॉम मल्टीपल इस तरह के जो जॉइंट प्रोग्राम्स होते हैं USAID के और पाकिस्तान के, सो इसका मेन पर्पस क्या है? व्हाट आर यू प्रमोटिंग थ्रू दिस और हाउ इज इट बेनिफिटिंग? चैलेंज एंड द वे इट केम अक्रॉस कि आप ये सारी चीजें एक नॉर्मल डॉक्यूमेंट्री में भी दिखा सकते हैं। बिल्कुल। अनफॉर्चुनेटली डॉक्यूमेंट्री की वो ना ही तो लोग उसको इतना शौक से देखते हैं। मैं डॉक्यूमेंट्री सुन के ही थोड़ा सा जी बिल्कुल। हैंस केम द कुक्स चैलेंज कि उस कंटेंट को 2 शेफ्स के साथ आपने प्रोड्यूस किया एंड देन उसमें एंगेजिंग ये था कि ये जाएं वहाँ पर जगह को देखें, एनालाइज करें कि वहाँ पर क्या कर सकते हैं। जैसे ट्राउट फार्म में गए तो वहाँ ट्राउट ही बन सकती थी, तो उन्होंने वही ट्राउट ली। और एक होटल था जो अगेन फ्लड्स की वजह से डैमेज हुआ था, जिसको USAID ने दोबारा से बिल्ड किया। वहाँ के गेस्ट के लिए इन लोगों ने वो ट्राउट बना के खिलाई। हम लोग गए, आई थिंक जो मेरे लिए सबसे ज्यादा हार्ट वार्मिंग था दैट वाज सवात में एक स्कूल है, गर्ल्स स्कूल, एंड वो ड्यू टू व्हाटएवर हैपेंड इन सवात, उसकी वजह से जो उस पर इफेक्ट आए, USAID ने उसको सपोर्ट किया, स्कूल रीबिल्ड किया। वहाँ वी गॉट टू सी अबाउट 200 से 250 बच्चियाँ, एंड व्हेन आप जब एपिसोड उसमें देखेंगी तो उन्होंने जिसने प्यार से कौमी तराना गाया है, इट गूज बम्स। अच्छा, और ना सिर्फ ये बल्कि उनकी पर्सनालिटीज थी, लाइक हम जब कोई कराची, इस्लामाबाद, लाहौर जैसे किसी बड़े शहर में बैठ के सोचते हैं कि उन लोगों की, खासतौर पे वहाँ की लड़कियों की क्या जिंदगी होगी, उनकी क्या पर्सनालिटी होगी, तो हम बड़ा अंडर एस्टिमेट करते हैं। आई मेट देम, मैंने उनसे कोई भी सवाल पूछा और मैं वो कॉन्फिडेंस था। मैं तो मलाला के बाद कहीं किसी चीज को भी नहीं अंडर एस्टिमेट करती, बिकॉज दीज गर्ल्स, यू नो, व्हेन जब आपको सब कुछ ऑन अ प्लैटर मिल जाता है ना, तो यू टेक इट फॉर ग्रांटेड। एब्सोल्युटली, यू नो, आपको फिर